देखो जी आज जो मान पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में जो मेंबर पार्लियामेंट भाई पा अमृतपाल सिंह का केस लगा था तो उसमें जो आज कल स्ट्राइक के कारण तो जो एमपी साहब खुद पेश हुए थे जो पिटिशनर हैं प्रोल केस में उन्होंने अपने केस की बहस भी की थी जज साहब के आगे आ, पर फिर उसके बाद जो आज पर तरीक लिखी रखी गई थी पर स्ट्राइक कंटिन्यू के होने के कारण देखो कोई आ, सरकार की तरफ से कोई पेश नहीं हुआ तो मैंने तो सुबह 10 बजे जो डीसी अमृतसर हैं जिन्होंने डिटेंशन ऑर्डर पास किया है जो पंजाब के होम सेक्रेटरी साहब ने जिन्होंने की डिटेंशन ऑर्डर को आ, जो परोल को रिजेक्ट किया है पार्लियामेंट सेशन के लिए उन दोनों को कॉल्स लगा दी थी डीसी साहब को कॉल पे बता दिया था देखो अगर आपके वकील साहबान नहीं पेश होते तो एमपी साहब पेश हो रहे हैं तो आप खुद पेश हो जाओ आप बहस कर दो क्योंकि जो जवाब है कि में वो आपने तैयार किया है आपका एफिडेविट है जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम है उन्होंने जो प्रोजेक्ट की है तो वो खुद बहस कर दें जो होम सेक्रेटरी साहब ने भी कॉल पिक नहीं की उनको मैंने व्हाट्सएप पे भी मैसेज छोड़े तो तो मुझे लगता है जो पंजाब सरकार इस चीज पे एडामेंट थी अड़ी हुई थी भी चाहे कुछ मर्जी हो जाए बाय हुक और बाय क्रुक जिस मर्जी रास्ते से हमारे अफसर भी पेश नहीं होंगे और हम इसमें कोई बहस नहीं करेंगे और तारीख जो अगली तारीख लगेगी तो कल की तारीख जो लगा दी गई है नहीं देखो आज तीन बजे मीटिंग है अगर कल को स्ट्राइक खत्म भी होती है तो देखो वैसे ओवरनाइट जा सकती है जो पहले भी जब इनकी ओथ टेकिंग सेरेमनी हुई थी एमपी भाई अमृतपाल सिंह की तो ये ओवरनाइट हेलीकॉप्टर कराकर यहां से गए थे उनको सौ उनकी समागम होने के बाद ले आए थे तो देखो 19 दिसंबर को लास्ट हेयरिंग है तो वो जाना चाहे तो लेके जा सकते हैं एक दिन भी है तो हम इस चीज पे जो उम्मीद पे दुनिया कायम है पर जो पंजाब सरकार है आम आदमी सरकार के अफसरों की जो कारगुजारी बहुत बुरी रही है भी उनको इंटीमेट भी कर दिया डीसी साहब को भी बता दिया होम सेक्रेटरी साहब को भी फोन कर दिया भी देखो चाहे आपके वकील साहबान एजी ऑफिस से कोई नहीं पेश हो सकता कम से कम आप पेश हो जाए